अल्लाह। अगर ये बारिश इसी तरह हो जो साइंस का उसूल है कि 1200 मीटर से बारिश के कतरे के बराबर चीज को फेंको तो आएगी 558 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से। गोली की रफ्तार होती है 1700 किलोमीटर फी घंटा। तो ये एक कतरा सर में उतरता और सर फाड़ के अंदर चला जाता। सड़कें और लेंटर और घर और मस्जिद और मंदिर और जंगल और शहर और आबादियां और देहात, हर शय तबाह बर्बाद थे अगर इस रफ्तार से ये कतरा गिरता। मेरा रब क्या कहता है, अन्ना सबबनल मा असब्बा, मैं बारिश बरसाता